All the viewers. So today Pankaj ji is asking me this question, which rag am I doing? And he doesn't know for a change, which rag am I doing today? Normally he knows. Really asking. So he was saying that for the first time he's asking me an honest question. Totally. No acting today. Yes. Totally unprepared. Okay, so we are going to be doing so पिछले हफ्ते हम लोगों ने दो राग किए थे, भिन्न षडज और हेमंत, जो कि रात में या थोड़ा सा देर रात में गाए जाते हैं. आज भी वैसा ही एक राग है, विच इज sung काइंड ऑफ लेट नाइट. एंड it is in the family of the Kannada rags. तो जैसे Kannada रागों की एक family होती है, जिसमें दरबारी Kannada होता है, नायकी Kannada होता है, शहाना Kannada होता है. तो there are so many such rags in this Kannada family. And one such rag, which has been taken from the south, from Carnatic music, is Rag Abhogi. जी हाँ. हाँ, राग अभोगी. और अभोगी Kannada भी कहते हैं इसको. और तो इट्स अ पेंटाटोनिक स्केल, मीनिंग 5 स्वर्स, इन विच द 5th नोट प एंड द 7th नोट नी आर एब्सेंट. एंड इट बिलोंग्स टू काफी थाट, कि जिसमें तीसरा जो स्वर है, द 3rd नोट ग, इज कोमल. And the main swar is ma, just like we had in the rags of last week, in which ma was the main swar, and vadi and sa is the samvadi. And as I mentioned, sung late night, and 5 swars, so the jati will be odd of. So let's just quickly go over the aroha and avroha of this rag. Sa re ga ma dha sa sa da ma ga ma राग राग अभोगी. एंड सो Kannada rags, द फैमिली ऑफ Kannada rags, द वेरी डिस्टिंक्ट फीचर इज द कॉम्बिनेशन ऑफ स्वर्स लाइक ग म रे. ये जो कॉम्बिनेशन है स्वरों का, ये Kannada फैमिली के रागों की विशेषता है. तो सभी Kannada के जो राग्स हैं इस फैमिली के, इनमें आपको ये कॉम्बिनेशन दिखेगा, है ना. तो सा रे ग म रे सा, ये अभोगी हुआ. सा रे द सा रे ग रे ग म ग म ध द सा द म ग म द ग म रे द रे सा. तो ये अभोगी. तो इसमें देयर आर वेरी लिमिटेड सॉन्ग्स, आई मस्ट से नॉट मेनी सॉन्ग्स, बट वी हैव managed to pick up 4 of them for you today, 2 in Hindi and 2 in Marathi. In fact, those Marathi songs are actually quite popular. Hindi songs may not be that well known, but the 2 Marathi songs that we're going to talk about are very, very popular, especially people who are into Marathi music. They're very popular. So, so
For the classical style of this rag, I'll be presenting a composition in Drut Ektal, 12 beat cycle, Chota Khyal. Ras Barasat Tore Ghar. Right? Yeah. So, here you go. Composed by? Oh no, it's a composition. Actually, I don't know by whom. I heard it from the very famous singer Ashwini Bhide ji. Oh. It could be her composition actually, because she composes herself quite a lot. So you never know if it is her composition. So yeah. So here it goes. सत तोरे घर रस बरसत तोरे घर रस बरसत तोरे घर रस बरसत तोरे घर रसिक सजन मोहत मन रस बरसत तोरे घर रसिक सजन मोहत मन रस बरसत तोरे घर सूर सागर अपार सूर सागर अपार रस की सरितन धार रस की सरितन धार गूंजत छलकत बरसत तोरे घर रस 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 बरसत सारे रे ग रे ग म म ध म ध ग ग म ग म ध द सा सा द सा रे द रे सा द सा रे ग ग म रे द रे सा रे द सा म द ग म ध म ध ग म रे द द सा द सा रे ग म रे सा रस बरसत तोरे घर रस बरसत ग म रे सा रस बरसत म ध ग म ध म ग म रे सा रस बरसत म ध सा सा ध म ग म रे सा रस बरसत तोरे घर रस बरसत सारे गम म गम ध द सा द सा रे सा द सा रे गम रे सा द सा ध रे सा द सा सा ध म गम रे सा रस बरसत तोरे घर रस बरसत तोरे घर
sa re ga ma ga ma dha sa da sa re ga ma ma ga ma ri sa da sa da re sa da sa sa da ma ga ma da sa da ma ga ma da da ma ga ma ri sa ra sa ba ra sat रस बरसत तोरे गत रसिक सजन मोहत मन रस बरसत तोरे गत सूर सागर अपार सूर सागर अपार सागर अपार अपार सूर सागर अपार सूर ससदम गमधम धदसा सूर सागर दसरे सदसदम गमधदम गमम गमधदसदसा सूर सागर अपार सूर सागर सरे गम गम रे सद सधम गम रे सद सध गग रे सध सध रे सद स सधम गम ध सधम गम ध धम गम धम गम म गम रे सद सरे गम ध गम ध दसा सूर सागर अपार सूर सागर सूर सागर अपार सूर सागर अपार सूर सागर अपार रस की सरितन धार रस की सरितन धार गूंजत छलकत बरसत तोरे घर रस बरसत तोरे घर रसिक सजन मोहत मन रस बरसत तोरे Awesome. So, ये राग अभोगे का थोड़ा सा शास्त्रीय रूप आपके सामने very serious आ गया। हाँ मगर so interestingly the compositions that you're going to sing, especially the ones that I'll be singing in Hindi, they both are of a different mood। यानी कि अभी ये कैसे है कि इसमें रस बरसत तोरे घर, यानी कि संगीत का रस बरस रहा है और उसके बारे में कहा गया है ना, सूर सागर अपार है ना, रस की सरितन धार गूंजत छलकत, तो ये मूड जो है इट्स अ वेरी पॉजिटिव वेरी लाइवली मूड। मगर जो दो हिंदी गाने आपके सामने हम प्रस्तुत कर रहे हैं अभी, दे आर वेरी सीरियस एंड दे एक्चुअली पोर्ट्रे सिमिलर काइंड ऑफ फीलिंग, well almost similar. One is a feeling of longing, the other one is an expression of pleading, hai na. To ye jo hai pehla gana, this is actually from the movie 100 saal baad, and this is actually part of a ragamala, meaning a song that has multiple rags. So this rag makes up one of the parts of the song, and
originally sung by Lataji and Manada, but this part which has Raag Abhogi in it, that is sung by Lataji. And it goes something like this. So देखिए इसमें इतना प्योर अभोगी इसमें यूज किया गया है. ग म रे सा रे ध सा रे ग रे ग म म म म ध ग जिया नाही लागे का करू सजना तुझ बीन सुनी तुझ बीन सुना मोरा अंगना जिया नाही लागे सजना आए नहीं मोरे नैनों में निंदिया साजे नहीं मोरे माथे पे बिंदिया बाजे नहीं मोरे पाँव में कंगना जिया नहीं लागे का करूं सजना. देखिए ये पूरा इस तरह का भाव है इसमें. हाँ मतलब longing कि भाई you know I cannot wait for you or live without you, you know that I kind of feel and nothing makes me feel happier, you know. So ये एक भाव हुआ. अगला जो भाव है इसमें बिनती अर्जी है और वो आशा जी ने गाया है ओरिजिनली. नक्शलाल पुरी साहब गीतकार एंड संगीतकार सपन जगमोहन जी. मूवी का नाम भूलता हूं मैं. कागज की नाव. हाँ हाँ कागज की नाव. एग्जैक्टली कागज की नाव. परफेक्ट. देखिए हाँ आप रेडी हैं. सो ये है ना जइयो रे सौतन घर सैया जइयो रे सौतन घर सैया रुक जा मैं रो रो परू तोरे पैया रुक जा मैं रो रो परू तोरे पैया जइयो रे सौतन घर सैया जइयो रे. Is there any far fetched similarity with Malgunji by any chance of this rock? Good question, actually. Kind of close. Oh, okay. Malgunji and even Bageshri for that matter, actually. You may even feel like Bageshri. Malgunji, so I said because Manojji, wo jo Anand film ka gana hai na. Na. Na jiya lage na. Ha. Wo pehle gana. So you're actually very similar. Right. So Malgunji mein sirf ek ye hai farak ki usme ni bhi lagta hai. Achha. Which is not there in this raag. Okay. बट वेरी सिमिलर. तो उसमें मालगुंजी में ग और नी कोमल लगते हैं. ग एंड नी आर कोमल इन दैट राग. ओके. एंड द सेम गोज विद बागेश्री आल्सो. तो पहले आपने जो गाया वो फिल्म थी 100 साल बाद आपने कहा तो मैंने देखा तो वो लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने कंपोज किया. अनबक्शन लक्ष्मीकांत. आई नो. या और आनंद को सलील चौधरी ने कंपोज किया था. सलील तारे. हाँ
हाँ जी हाँ, तो बिल्कुल मे बी ही टुक इंस्पिरेशन फ्रॉम अस बिकॉज़ वॉइस आर आल्सो सिमिलर इवन लिरिक्स आर सिमिलर हाँ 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 जिया लागेना ऑफ कोर्स ना जिया लागेना वाज ओरिजिनली अ बंगाली सॉन्ग अच्छा एंड इट वाज मच फास्टर एक्चुअली देन व्हाट आई सैंग हाँ हाँ या सो तो अभी ये दो हिंदी गाने होने के बाद मराठी गाने सुमन कल्याणपुर जी के गाए हुए वेरी फेमस मराठी सॉन्ग्स एक तो है ध सारे गरे ग ग म रे ध ध रे सा सा तुला ते आठ वेल का सारे तुला ते आठ वेल का सारे दवात भिजल्या जुई परी हे मन हळवे झाले तुला ते आठ वेल का सारे तुला ते आठ वेल का सारे तो ये सो इट्स अ वेरी हॉन्टिंग मेलोडी इन द सेंस कि वो पूछ रही है कि भाई तुमको कुछ तुमको ये सब याद रहेगा क्या तो ये सवाल वो कर रही हैं इसमें है ना तो एंड द नेक्स्ट सॉन्ग इज अ डिवोशनल वन कि जिसमें कृष्ण भक्ति का वर्णन है मीरा की भक्ति का वर्णन है तो मृदुल करानी छेड़ित तारा मृदुल करानी छेड़ित तारा स्मरते रूप हरीचे मीरा मृदुल करानी छेड़ित तारा कमल दला परी मिटल्या अधरी कमल दला परी मिटल्या अधरी नाम मनोहर खुलता श्री हरि हर्ष भरानी तनुलती केवरी पड़ती अमृत धारा मृदुल करानी छेड़ित तारा मृदुल करानी छेड़ित तारा तो ये लता जी का था ये आशा जी नहीं नहीं तो ये भी सुमन जी का सुमन कल्याणपुर दोनों दोनों सुमन जी का तो दोनों मराठी गाने जो मैंने गाए वो सुमन जी अच्छा सुमन कल्याणपुर जी के हाँ हाँ एंड इफ आई एम नॉट रॉन्ग बोथ ऑफ देम वर कंपोज्ड बाय दशरथ पुजारी जी जिनके लिए सुमन कल्याणपुर जी ने काफी गाया मराठी में अच्छा हाँ दशरथ पुजारी ग्रेट और या एंड इन फैक्ट जो एक बहुत ही फेमस मराठी पेट्रियोटिक जो गाना है जो सावरकर जी का लिखा हुआ है तो उसमें काफी अभोगी का टच दिखता है मतलब इट इज इट कैन बी कॉल्ड एज प्योरली बेस्ड ऑन अभोगी मगर उसमें इन बिटवीन दैट सॉन्ग वी डू सी क्वाइट अ लॉट ऑफ अभोगी इनफैक्ट द स्टार्टिंग इटसेल्फ तो ये मैंने शायद जब हम लोगों ने पेट्रियोटिक स्पेशल किया था इंडिया इंडिपेंडेंस डे स्पेशल उसमें मैंने शायद ये गाना गाया था मराठी ने मज सी ने सा ध ध ध ध ध ध ध ध सा ध ध म ग रे ग प ग तो इसमें सिर्फ बीच बीच में प आ जाता है मगर जो इसका अंतरा है
भूमाते चा चरण तला तुज धूता। सो इसमें पूरा अभोगी का रे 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 ग ग ग ग रे सा रे ध सा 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 रे सा ध सा रे सा प म। तो इसमें बीच में प आ जाता है मगर काफी इसमें अभोगी का फील है एक्चुअली। भूमाते चा चरण तला तुज धूता मी नित्य पाहिला होता। देशी चल जाऊ सृष्टीची विविधता पाहू। तो इसमें वैसे सुगम संगीत में ऑफकोर्स इट नीड नॉट बी बेस्ड strictly on a particular rag, there is always like a loose deviation from the original rag. Right. So, but quite a bit of it was based on abhogi. So if you listen to this song, at the beginning of each of the stanzas in this song, you will find abhogi. So yeah. So these are some of the scarce songs of abhogi, but we wanted to bring this for you because, see, these are rags that people are not even aware of. Abhogi. Yeah. Unless you are totally into classical music, aapko in ragon ke baare mein zyada pata nahi hota hai. And even if the resources are scarce, sometimes somewhere you may hear some other song in some other language and suddenly this might ring a bell in your mind. Yes. ये हमने कहीं सुना हुआ था ये राग, you know? So that is again the purpose of this presentation. कि इस तरह के जो कम सुने गए राग हैं, इनको भी आपके सामने हम कोशिश करें कि आपके सामने पेश करें. तो so hope all of you enjoyed this presentation and of course, like I said, even Pankaj ji was kind of unaware. So that made it a little more interesting. So yeah, so as usual, please do post your comments, your feedback, and of course, in case you find some other song in any other language based on this rag, please do let us know via the YouTube comments, right? So so with that, we take leave for this episode. And until next time, Pankajji, to you and to all Namaskar. The listeners, stay safe and happy listening. Namaskar.